नमस्कार मित्रों, ओनली योजना यूट्यूब चैनल में आप सौ मित्रों स्वागत है। आज तारीख 1 मे 2023 आजना बपोरना महत्वना हवामान समाचार जाणीशुं, जेमां गुजरात में कया कया विस्तार में वरसादनी संभावना आज रहेशे तेमज आवतीकाले गुजरातना केटलाक विस्तारों भारे वरसाद पड़वानो छे। जोईए संपूर्ण अपडेट। गई काले पण गुजरातना घणा बधा विस्तारों में 2 થી 3 इंच सुधीनो वरसाद पड्यो तो भावनगर, अमरेली, गीर सोमनाथ, जूनागढ़ पंथक में भारे वरसाद वरस्यो हतो। तो दक्षिण गुजरात में सूरत, वलसाड, नवसारी में पण वरसादना समाचार छे। कच्छ, बनासकांठा सहित उत्तर गुजरातना पण केटलाक विस्तारों अने कच्छना विस्तारों में पण वरसाद पड्यो हतो। अत्यारना समयनी अपडेट जोईए तो अत्यारे बपोરના समये कच्छ जिल्लाना केटलाक विस्तारों वरसादनी संभावना रहेली छे, जेमां नलिया, भूज, गांधीधाम और मांडवी में वरसादनी संभावना है। तो सौराष्ट्रना विस्तारों में सलाया, जामनगर, राजकोट, भाणवड तेमज जूनागढ़, अमरेली, भावनगर, अलंग, महुआ, उना, वेरावल आजुबाजुना विस्तारों में पण वरसादनी संभावना रहेली है। बपोर पछीना समयनी अपडेट जोईए तो बपोर पछीना समये पण नलिया, लखपत, भूज, गांधीधाम, रापर आजुबाजु वरसाद पड़वानी संभावना है। सौराष्ट्रना विस्तारों में खंभाळिया, लालपुर, कालावाड़, राजकोट, वांकानेर, सावड़ी, ध्रोल और जामनगर में वरसाद पड़वानो छे। तेमज बाकीना विस्तारों जोईए तो भाणवड, उतियाणा, उपलेटा, जेतपुर, गोंडल, जूनागढ़, बगसरा, अमरेली, बाबरा, जसदण तेमज वेरावल, तुलसीश्याम, कोડીનાર, उना, રાજુલા ने महुआ पंथक में वरसादनी संभावना है। तो बोटाद आजुबाजुना विस्तारों बरवाड़ा, वलभीपुर, गढ़ड़ा, सीहोर तेमज चोटीला, थान, सुरेन्द्रनगर, लींबड़ी, राणपुर और धंधुका में पण वरसादनी संभावना रहेली है। आवतीकाले वहेली सवारे 6 वाग्या आजुबाजुना अरसा में दक्षिण गुजरात में भरूच, सूरत, तापी तेमज वलसाड और डांग जिल्लाना केटलाक विस्तारों में वरसादनी संभावना है। तो मध्य गुजरात में अमदावाद, धोळका, विरमगाम, नड़ियाद, कपड़वंश, लुणावाड़ा, गोधरा और दाहोद तेमज वडोदरा, छोटाउदेपुर आजुबाजुना विस्तारों बांसवाड़ा, खेड़ब्रह्मा, हिम्मतनगर, डूंगरपुर आ बधा विस्तारों में वरसादनी शक्यता रहेली है। तेमज उत्तर गुजरातना विस्तारों जोईए तो थराद, पालनपुर, आबू रोड, खेड़ब्रह्मा, महेसाणा, हिम्मतनगर, डूंगरपुर आ बधा विस्तारों में पण वरसादनी शक्यता रहेली है। सौराष्ट्रना विस्तारों जोईए तो सलाया, भाणवड, पोरबंदर, जूनागढ़, गोंडल, राजकोट, जसदण, अमरेली, भावनगर और बोटाद तेमज वेरावल और उना पंथकनी अंदर वरसादनी शक्यता रहेली है। हवे बात करिए आगामी 3 तारीख में भूज, गांधीधाम और मांडवी में वरसादनी संभावना है। तेमज सलाया, भाणवड, पोरबंदर, जूनागढ़, गोंडल, राजकोट, जसदण, बोटाद, भावनगर, अमरेली तेमज वेरावल, उना, महुआ आजुबाजुना